कफ सिरफ को लेकर बुलंदशहर में एक्शन हुआ है। जहरीले कफ सिरफ की हम बात कर रहे हैं, बच्चों की जहां पर जान जा रही है। बुलंदशहर में ड्रग विभाग की बड़ी कार्रवाई देखने को मिली। ड्रग विभाग ने मेडिकल स्टोर्स पर छापा मारा है। ड्रग विभाग ने कफ सिरफ के 25 सैंपल लिए हैं। एमपी में बच्चों की मौत के बाद ड्रग विभाग का एक्शन देखने को मिला है। बहुत जरूरी है। कई जगहों पर तो यह भी कह दिया गया कि 2 साल के बच्चों तक को आपको कफ सिरफ देने की आवश्यकता नहीं है। क्यों दिया जा रहा है? बुलंदशहर की बात अब हम करते हैं। बुलंदशहर में ड्रग विभाग ने मेडिकल स्टोर्स पर छापेमारी की है। इस दौरान कफ सिरफ के 25 नमूने एकत्र किए गए। ये कार्रवाई मध्य प्रदेश और राजस्थान में कफ सिरफ के सेवन से बच्चों की मौत के बाद विभाग की देशव्यापी सतर्कता का हिस्सा है। ड्रग कंट्रोल टीम ने बाजार में उपलब्ध कई कफ सिरफ के सैंपल लिए और इस औचक कार्रवाई से दवा कारोबारियों में हड़कंप मच गया है। सैंपलिंग का यह अभियान बुलंदशहर, खुर्जा, गुलावटी, जहांगीराबाद, औरंगाबाद और सिकंदराबाद सहित जिले के कई कस्बों में चलाया गया। लेकिन बहुत जरूरी है, बच्चों की जान के साथ खिलवाड़ हुआ। आप अंदाजा नहीं लगा सकते कि क्या हाल हुआ होगा उन माता पिता का जिन्होंने अपने बच्चों को एक कफ सिरफ के चलते खो दिया। महज एक खांसी के चलते, महज बुखार के चलते और इस भरोसे के चलते कि जो दवा हम बच्चों को दे रहे हैं उससे वो ठीक होंगे, लेकिन उन्हें क्या पता था कि उसमें जहर है, उसमें कुछ केमिकल्स की मात्रा अत्यधिक है जो क्रिमिनल नेग्लिजेंस की श्रेणी में आता है। क्रिमिनल नेग्लिजेंस, जान बचाने का काम जिनका है, वो जल्दी लोगों को ठीक करने के नाम पर कुछ एलिमेंट्स को, कुछ इंग्रेडिएंट्स की मात्रा को बढ़ा देते हैं और उससे किडनी फेल होना, मल्टीपल ऑर्गन फेलियर होना, बच्चों की मौतें होना, वो तमाम चीज़ें बेहद दुखद हैं। लेकिन अब यहाँ पर बुलंदशहर यूपी में ये कार्रवाई आप देख सकते हैं जहाँ पर सैंपल्स ले लिए गए हैं, जब्त किया जा रहा है। ड्रग विभाग का एक्शन यहाँ पर जारी है। सैंपलिंग का अभियान बुलंदशहर, खुर्जा, गुलावटी, जहांगीराबाद, औरंगाबाद और सिकंदराबाद सहित जिले के कई कस्बों में चलाया गया। तस्वीरें आपके सामने। बुलंदशहर में ड्रग विभाग की ये बड़ी कार्रवाई की तस्वीर है। इसी पर और जानकारी देने के लिए चलते हैं गौरव शर्मा के पास। हमारे संवाददाता गौरव शर्मा, विस्तार से गौरव बताइए क्या कुछ ये अपडेट है इस पूरी खबर में, कितने सैंपल्स लिए गए हैं और ये क्यों अचानक से निरीक्षण किया गया? जी देखिए, बिल्कुल आपको बता दूं, जिस तरह से कफ सिरप को लेके जो देखने को मिला कि जिस तरह से बच्चों की डेथ हुई है और तमाम जो कफ सिरप हैं उनके लगातार जो सैंपल हैं वो भरे जा रहे हैं और ड्रग डिपार्टमेंट अलग अलग जो क्षेत्र हैं, जो कस्बे हैं, उनमें ये ड्रग कमिश्नर द्वारा जो छापेमारी है वो लगातार की जा रही है। आपको बता दूं कि अब तक अलग अलग जगह से 25 सैंपल भरे जा चुके हैं, जिसमें से कि बुलंदशहर की जो कई तहसील हैं वो शामिल हैं। बुलंदशहर की तहसील खुर्जा हो, जहांगीराबाद हो, औरंगाबाद, सिकंदराबाद से तमाम जो आसपास के क्षेत्र हैं उनमें लगातार जो ड्रग डिपार्टमेंट है वो कफ सिरप के सैंपल भर रहा है और ये जो नमूने यहाँ से लेके भेजे गए हैं उसके बाद ही आगे कुछ कहा जा सकता है। और तमाम जो मेडिकल स्टोर हैं उनको हिदायत दी गई है कि जो कफ सिरप हैं, जो बैन प्रतिबंधित कफ सिरप हैं, उनको अपने दुकान पे बिल्कुल ना रखें। बिल्कुल। और इससे क्या व्यापारियों में हड़कंप मच चुका है? क्योंकि अचानक से जब ये होता है तो मैन्युफैक्चरर्स तक और फार्मासिस्ट, उनका कोई रिएक्शन यहाँ पर? जी बिल्कुल, जिस तरीके से ये अचानक से जो कार्रवाई है वो की गई है तो कहीं ना कहीं जो बेचने वाले लोग हैं, मेडिकल स्टोर्स हैं तमाम, तो उनमें हड़कंप मचा हुआ, क्योंकि कुछ लोग हैं जो ऐसा है कि बिना परमिशन के जो दवाई है वो उन्हें भी बेच देते हैं। तो कहीं ना कहीं वो पूरे उसमें डिपार्टमेंट में जो हड़कंप है वो मचा हुआ है और ड्रग डिपार्टमेंट लगातार अलग अलग क्षेत्रों में छापेमारी कर रहा है ताकि इसके साथ साथ ऐसी भी दवाइयां पकड़ी जाती हैं जो प्रतिबंधित हैं और वो जो लगातार खुले में बेची जा रही है। बहुत बहुत धन्यवाद गौरव, विस्तार से जानकारी देने के लिए।